गाइस, ये लंबू और बोना मजे में जा रहे होते हैं, तभी इनके ऊपर कूड़े की पन्नी आकर गिरती है। ये दोनों डर जाते हैं और पन्नी को दोबारा वहीं फेंक देते हैं जहाँ से वो आई थी। लंबू के पन्नी अंदर फेंकते ही पन्नी दोबारा बाहर आ जाती है और लंबू फुल गुस्से में पन्नी उठाता है और घर के अंदर फेंक देता है। अपनी टी शर्ट उतार के लंबू जैसे ही गेट खोलकर अंदर घुसता है तो सामने 6 बाउंसर खड़े होते हैं। लंबू इन सबके सामने हाथ जोड़कर और सारा कूड़ा उठाकर वापसी बाहर आ जाता है। तभी बोना फुल गुस्से में डस्टबिन सर पे रख के ला रहा होता है और लंबू सोचता है क्यों ना अब की बार बोने को अंदर भेजा जाए। लंबू बोने से डस्टबिन लेता है और घर के अंदर फेंक देता है। बोना गुस्से में जैसे ही गेट के अंदर घुसता है तो मोटू भाई पीछे से गेट बंद कर देता है और बोना बेचारा अंदर फंस जाता है और ये सारे बाउंसर बेचारे बोने के हाथ पैर तोड़ देते हैं। मजा आया।